बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मौसम की ताज़ा तरीन अपडेट के साथ आप देख रहे हैं पाकिस्तान वेदर चैनल। अगर आपने अभी तक पाकिस्तान वेदर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगले 3 रोज़ के दौरान मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में मज़ीद मानसून बारिशों का इम्कान है। तफसीलात के मुताबिक रावलपिंडी, इस्लामाबाद, चकवाल, सरगोदा, खोशाब, पिंडी के मियांवाली, नूरपुर, थल, फैसलाबाद, झेलम, मंडी, बावतीन, गुजरात, गुजरांवाला, हाफिजाबाद, पिंडी, बटिया, सियालकोट, नारोवाल, मुरीद के शेखोपुरा, लाहौर समेत बालाई और कुशवती पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में अगले 72 घंटों के दौरान कहीं कहीं गरज चमक और तेज़ हवाओं के साथ मज़ीद बारिश मुतवक्का है। इस दौरान आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में वक्फे वक्फे से मज़ीद बारिश का इम्कान है। अगले 72 घंटों के दौरान पेशावर, मर्दान, मालाकंड, हज़ारा, कुआर, चारसदा, मानसेरा, स्वात, तीर, चित्राल, कालाम, बोने समेत शुमाली और वस्ती खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं कहीं गरज चमक और तेज़ हवाओं के साथ बारिश का इम्कान है। जनूबी पंजाब, बलोचिस्तान, जनूबी खैबर पख्तूनख्वा और सिंध में अगले 8 से 10 रोज़ तक ज़्यादातर मौसम गर्म और खुश्क रहेगा। 8 अगस्त के बाद थर पारकर में बारिश के इम्कान बन सकते हैं। कराची समेत सारी पट्टी पर अगले चंद रोज़ के दौरान समंदरी बादलों से हल्की बारिश मुमकिन है। 15 अगस्त के बाद मानसून बारिशों में दोबारा शिद्दत आने की तवक्को है। अगस्त के तीसरे हफ्ते से दोबारा मुल्क की मानसून बारिशों के अच्छे सिलसिले मुल्क को मुतासिर कर सकते हैं। मौसम की मज़ीद अपडेट्स का सिलसिला हमारे चैनल पर जारी रहेगा। वीडियो को लाइक और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के नोटिफिकेशन के बटन को दबा दीजिए ताकि हर नई आने वाली अपडेट आप तक पहले पहुंच सके। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।